बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हमारे पास ये एक बिजली वाली इस्त्री है। नेशनल कंपनी की जो इस्त्री होती है, इसका जो हैंडल है वो ख़राब है। इसका हैंडल हमने चेंज करना है। ये हमारे पास एक हैंडल है इस्त्री का जो कि टर्बो कंपनी का हैंडल है, और इसके अलावा इस इस्त्री की जो तार है वो भी ख़राब है, तो इसकी जो तार है वो भी हम चेंज करेंगे। वीडियो की जो रिकॉर्डिंग है वो मैंने अपनी शॉप पर की है। तो ये हमारे साथ आज की वीडियो में वाजिद भाई मौजूद हैं, जो कि हमारी इस वीडियो में जो रिपेयरिंग का काम होगा वो आज वाजिद भाई करेंगे। तो आइए आज की अपनी वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इस इस्त्री का जो पुराना हैंडल है वो खोल लेंगे। इस्त्री का जो हैंडल है वो हमने खोल लिया है। इसके बाद इस इस्त्री में जो ये कचरा है सारा, इस कचरे को भी साफ़ कर लेंगे, और ये जो थर्मोस्टेट है इसका, थर्मोस्टेट के इसके जो पॉइंट हैं उनको भी साफ़ कर लेंगे। थर्मोस्टेट इसका हमने खोल लिया है। ये इसके पॉइंट जो है स्पार्किंग की वजह से थोड़े ख़राब हुए पड़े हैं, तो इसको भी हम एक बार साफ़ कर लेंगे। थर्मोस्टेट के जो पॉइंट थे वो हमने साफ़ कर लिए हैं। ये आप देख सकते हैं पहले से काफ़ी बेहतर हैं, ये पॉइंट अब साफ़ हो चुके हैं। इसके बाद जो हमारी इस्त्री थी उसको भी हमने साफ़ कर लिया है। अब इस थर्मोस्टेट को दोबारा इस्त्री पर फिट कर लेंगे। जी तो दोस्तों, यहाँ पर आपको एक और बात बताते हैं कि मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको एक लोकल इस्त्री की पहचान बताई थी कि उसका जो एलिमेंट था वो ओपन था, और उसका जो मटेरियल था वो सारा हल्का था। इस वीडियो में आप देख सकते हैं इस इस्त्री का जो एलिमेंट है ये फ़िक्स एलिमेंट है, और ये ओरिजिनल इस्त्री है। जी तो इस्त्री का जो वेट था वो हमने लगा दिया है, उसके पेच भी टाइट कर दिए हैं। इसके बाद ये जो एडजस्टमेंट वायर है वो हम लगा लेंगे। एडजस्टमेंट वायर को हैंडल के रेगुलेटर का जो होल है उसमें डालने के बाद हम इसको हैंडल पर हाथ रख कर चेक कर लेंगे सीरीज़ बोर्ड की मदद से कि ये जो हमारी इस्त्री है इसका जो थर्मोस्टेट है वो सही तरीके से काम कर रहा है या नहीं। जी तो इस्त्री को चेक करने के लिए सीरीज़ लीड हमने लगा दिया सीरीज़ प्लग में, और ये आप देख सकते हैं कि ये जो हमारा बल्ब है ये काउंटर पर आपको इसकी रोशनी नज़र आ रही होगी। इसका मतलब कि ये जो हमारी इस्त्री है ये बिल्कुल ठीक है, और इसका जो हैंडल है वो बिल्कुल ठीक तरह से लग गया है इस पर। हमें इस बात का इल्म हो गया है कि जो हैंडल है वो इस्त्री पर सही तरह से एडजस्ट हो गया है। तो अब हम इसके जो पेच है वो लगा लेंगे और हैंडल को इस्त्री पर मज़बूती से टाइट कर देंगे। हैंडल लगाने के बाद अब हम इस्त्री की तार लगा लेंगे। एक तार हम यहाँ पर लगाएंगे और जो दूसरी तार है वो हम यहाँ पर लगाएंगे इस पॉइंट पर। इसके अलावा जो हमारा बल्ब है उस बल्ब की जो दो तारें हैं उसमें से एक तार हम इस दरमियान वाले पॉइंट में लगाएंगे, और जो दूसरी तार है वो इस साइड वाले पॉइंट में लगा देंगे। जी तो इस्त्री में तार का कनेक्शन भी हमने कर लिया, और इसके बाद इसका जो बैक कवर है वो भी लगा दिया है। अब हम शू लगा लेंगे, और शू लगाने के बाद अब हम इस्त्री को चेक कर लेंगे कि हमारी इस्त्री शार्ट तो नहीं है। तो चेक करने के लिए हम सीरीज़ बोर्ड का इस्तेमाल करेंगे। इसके बाद हम इस्त्री का जो हैंडल का जो मोनोग्राम है वो लगा लेंगे। जी तो हमारी इस्त्री जो है वो फाइनल हो चुकी है। अब हम इसको चेक करेंगे। तो डायरेक्ट मैंने इसका जो वो शू है वो डायरेक्ट प्लग में लगा दिया है, और आप ये देख सकते हैं कि इसका जो इंडिकेटर है ये चल रहा है। तो कुछ देर इंतज़ार करेंगे और ये चेक करेंगे कि हमारी इस्त्री जो है ये ऑटोमेटिक, इसका जो थर्मोस्टेट है वो ऑटोमेटिक काम कर रहा है या नहीं। तो उसके लिए हम थोड़ी देर इंतज़ार कर लेते हैं। जी तो आप देख सकते हैं जो इंडिकेटर है वो हमारा बंद हो गया है, तो इसका मतलब जो हमारी इस्त्री है वो बिल्कुल ठीक है,
और दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी है तो काइंडली हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर करें और कमेंट लाजमी करें इस वीडियो पर। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट किसी और वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।